August now. What do you have to say? What memories do you have with it? Memories is like, it was wonderful working with Bhapita. He was so encouraging. We had some great times together. He was like a friend. He used to share his Bengali sweets with us. He was very encouraging, as he basically, the memories I have with him is that he used to encourage the newcomers, and it was very, very easy to speak to him and just pick up the phone and call him, and he would always be there for you. Sir, so, aapne film mein extensively, you've got a very, very, I think, you know, for a lead actor, this film is like a dream, because, you know, we've seen the trailer and you've done extremely well. What do you have to say about, you know, the whole film, because it was a different subject, lovely songs? It was a great experience working in the film. It was fun to work because the songs are so good. Dada gave the best music, I think, you know, for this. And he sung himself. He sung a couple of songs himself. He's even performed in the film. So it was a great experience. Apache Indian, Boy George. Yeah, I mean, they are like all legends, and so is Dada. So it was wonderful working with them. So kuch aise hi memories se Dada share karna chahenge, the film shoot ki, you know, you Shatabdi Roy se, Poonam Jhawar is there with you. While shooting, anything that you would like to share with the audience now? We're going to be watching the film after so many years, you know. Times have changed, things have changed. I know. So the memories was, in fact, the interaction with Apache was great because he was a superstar then. In fact, he's even famous now. But Apache was very humble. Very humble, and definitely he came on the sets and the vibrations were like amazing. And he was like, he comforted us all. We had worked with him. I had a song with him. We had some scenes together. But such a great star at that time, even now. But yeah, he really comforted us all. So, कुछ एक ऐसा कुछ incident आप share करना चाहेंगे while shooting with Jaya ji or with, you know, any of the crews or your own, you know, that you would like us to know? Incident, okay, so we were shooting in Sikkim, and Shangu Lake, I think, yeah, and so on our way back, we packed up. It was snowing. And there was an avalanche, and luckily we got saved, and the car in front of us, in which I think there was Manmohji and Birbal, the actors, we could hear some sound coming from the snow. So me and Inayat ji were like, kuch awaazein aa rahi hain, you know, let's just try and help. So we start, you know, getting the snow off the car, and then we see two faces, and that was Manmohji and Birbal. So luckily we were saved. And then the army came there. It helped us. Dada was coming in the back car. So in fact, the army came with the ropes and got us down. And then they gave us a shelter to stay. And that was the coldest night. I was freezing. We didn't have so much of clothes. We were not expecting -7 and -10 degrees. But the army was a great help. So that's one memory I can never forget. How is the family reacting? You know, I'm sure they must be excited. Everybody's, yeah, we are like really positive about the film, and we're hoping, every person hopes when he wakes up in the morning, okay, today's a great day, today's a good day. So I'm just expecting, okay, give your love for Bhapita. It was his last wish for this film to release, and he made it with a lot of passion, he made it with a lot of love, and that's it, just love him. Siddharth, what is unusual about this love story? What is unusual? I think all love stories are unusual. Because there can't be a usual love story. So, unusual is, it's a love triangle. And I'm sure you're going to watch it now, so you will get to see what I'm talking about. But every film in Indian cinema
they want to make it something different, and this is a bit of a different film. Obviously, adaptations from here and there, but I'm sure you would want to watch it now, and then you can tell me what was so unusual. बप्पी दा का म्यूजिक है, बप्पी दा खुद भी है फिल्म में, तो म्यूजिक कैसा है और क्या यूएसपी रहेगी फिल्म की आपको लगता है बप्पी दा के होने से? दादा का म्यूजिक है तो फिर कैसा, मतलब आप सोच ही सकते हो कि कितना अच्छा होगा. एंड ही यूज्ड टू कनेक्ट विद द मासेस आल्सो. ये डिस्को किंग रह चुके हैं और क्लासिकल भी इतना किया है इन्होंने. इनफैक्ट इंडियन फिल्म इंडस्ट्री का म्यूजिक ही चेंज किया है बाई गेटिंग डिस्को. So I think Dada is kind of an international fame because he's famous all over, right from Jimmy Jimmy to his songs like Chalte Chalte from that film. And so Dada has been a versatile musician and he's famous worldwide. एक वक्त था बॉलीवुड में खासकर लव स्टोरीज ही बनती थी, सक्सेस का फॉर्मूला था, पर अब वक्त पूरी तरह से बदल चुका है, लोग बहुत नए नए एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं. आपको लगता है ऐसे दौर में लव स्टोरी आज की जनरेशन पसंद करेगी? ऑफ कोर्स, लव स्टोरी तो एवरग्रीन होती है हर, मतलब इवन द टीनेजर्स पहले तो दे फॉल इन लव, एंड आई डोंट थिंक एनीथिंग इज स्ट्रॉन्गर देन लव. वॉर तो चलो ठीक है, झगड़ा तो ठीक है, बट आई थिंक लव कॉन्कर्स इट ऑल. आपके कैरेक्टर के बारे में कुछ रोशनी डालेंगे? कैरेक्टर ओके, तो नॉर्मल गाय, ही हैज सम इश्यूज, कुछ प्रॉब्लम्स, बट जो भी हैं वही रोमांटिक हीरो. आई थिंक यू शुड वॉच द फिल्म फॉर दिस. सबसे पहले तो मैं रब का शुक्रगुजार हूँ कि फिल्म आ रही है, और सबसे दूसरी बात यह है कि दादा मेरे हमेशा फेवरेट रहे हैं और मैं दादा का फेवरेट रहा हूँ. अब मैं दादा का फेवरेट क्यों हूँ, आई जस्ट डिस्क्लोज लिटिल बिट. माय गुरु मिस्टर बापू, वो मेट मोहब्बत, मेरा धर्म, दिल जला, प्रेम प्रतिज्ञा, प्यारी बहना, एंड आई वॉज एसोसिएट विथ हिम, एंड दादा का ही म्यूज़िक था. तो दादा के साथ मेरी एक रैपो था. दादा ने मुझे प्रॉमिस किया था जब मैंने प्रकाश मेहरा जी की फिल्म साइन की थी 94 में, उसके बाद में उन्होंने कहा था जब मैं फिल्म बनाऊँगा तो आपको ही लूँगा. तो दादा ने मेरे साथ बैठ के स्क्रिप्ट शेयर किया, फिर हम लोगों ने उस पर काम किया. हम लोग लोकेशन देखने गए लंदन, सिक्किम वगैरह. जब हीरो की बात आई तो मैंने कहा कि सिद्धार्थ इज़ माई गुड फ्रेंड, सिद्धार्थ से बेटर चॉइस नहीं हो सकती है, एंड इस तरह हमने इस फिल्म की शुरुआत की. शूटिंग जब हुई बहुत बड़े लेवल पे हुई जी, इंटरनेशनल सिंगर्स लाइक अपाची, इंडियन बॉय जॉर्ज, बहुत रेयरली हिंदी फिल्म्स में कभी हमने देखे हैं जी, गिवन देयर लेजेंड देयर वॉइस. सो मैं आपको बिल्कुल क्लियरली बताना चाहता हूँ, आई वॉज प्रेजेंट इन लंदन. जब दादा गाना रिकॉर्ड कर रहे थे तो मुझे लगा कि महबूब स्टूडियो की तरह बहुत बड़ा स्टूडियो होगा और वहाँ पर बॉय जॉर्ज साहब का गाना रिकॉर्ड होगा और अपाची इंडियन का गाना रिकॉर्ड होगा. लेकिन जब हम पहुँचे तो 10x12 का एक कमरा था, सिर्फ दादा थे और दादा के बेटे जो पप्पा हैं पप्पा थे, और सिर्फ बॉय जॉर्ज अपाची थे. इन चारों ने मिलकर पूरा दादा ने कंपोज करके गाना लाए थे मुंबई से, और बॉयज आर सो नाइस, और आए दो ही टेक में गाना उन्होंने ओके कर दिया. और वो दादा को इतना मानते हैं, हम शायद इंडियन ये नहीं जानते हैं कि फॉरेन में दादा की कितनी वैल्यू है. इसीलिए से पहली पिक्चर में भी समंता फॉक्स को लाया था उन्होंने, और इस फिल्म में भी अपाची इंडियन एंड बॉयज आर को लाया है. सर, जो लव स्टोरी दीवानों की जो है, इसमें किस तरह से गाना रहेगा, या रोमांटिक गाना रहेगा या सेट सॉन्ग रहेगा, इसके बारे में बताइए. देखिए क्या है, लव तो बाप बेटी के साथ होता है, भाई भाई के साथ होता है, माँ बेटों के साथ होता है, हस्बैंड वाइफ के साथ होता है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के साथ होता है. प्यार तो है, प्यार है तो जीवन है, प्यार नहीं तो जीवन नहीं. तो लव स्टोरी दीवानों की में भी कुछ दीवाने ऐसे हैं जिनकी ये लव स्टोरी है, और ये फिल्म सिर्फ रोमांटिक ही नहीं बल्कि बहुत ही टियर जरकर इमोशनल फिल्म है. एंड जो जया प्रदा जी ने रोल किया है सिराज के साथ में, उनकी जो रैपो है, उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है, जो केमिस्ट्री है, दैट वाज फैंटास्टिक. आप देखेंगे फिल्म तो आपको पता चलेगा. सर, आपको कैसा एक्सपीरियंस का जहाँ तक ताल्लुक है, आई हैव बीन वर्किंग सिंस लास्ट डेकेड. आई वर्क विद राकेश रोशन सर, विद खुदगर्ज, खुन परी मांग, किशन कन्हैया, काला बाजार, खेल, किंग अंकल. I worked with Mukul Anand sir, with Khuda Gawa as associate director, and I made this film. So every step is a good step, and Bappida and Bappida's entire family is a fantastic. ऐसा लगने दिया, एक चीज़ में भी उन्होंने इंटरफेयर नहीं किया. मैंने जो चाहा वो मुझे मिला, बेस्ट कैमरा, बेस्ट
फोटोग्राफर, बेस्ट एडिटर, माई एडिटर इज गेटिंग अ टू फिल्म फेयर अवार्ड मिस्टर संजय वर्मा फ्रॉम खून भरी मांग एंड किशन कन्हैया, और माई कैमरा मैन इज फ्रॉम यशराज फिल्म। सर टाइटल यही क्यों रखा गया, लव स्टोरी दीवानों की? सर इसमें कुछ दीवानापन भी है ना, दीवानापन ऐसा होता है जिसको डिस्क्लोज नहीं बल्कि देखने से पता चलेगा कि दीवानापन है या नहीं, और लव करने वाले प्यार करने वाले तो दीवाने होते हैं, जब तक दीवानगी नहीं होगी तो प्यार कहाँ से आएगा साहब। सर आपसे क्वेश्चन है, सर आपसे क्वेश्चन है, किस तरह से आप जो है इसमें आपको अच्छा लगता है, किस तरह से आप दीवाना होते हैं? सर देखिए जहाँ तक काम का ताल्लुक है तो इमोशन हर एक में भरा हुआ है, आप एक्शन फिल्म भी देख लीजिए, यू सी पुष्पा, यू सी अनदर फिल्म्स, यू सी गदर, सी सब फिल्मों के अंदर क्या है, लव है, इमोशन है, तो बीइंग ए ह्यूमन बीइंग इमोशन तो पहले चाहिए, इमोशन के बगैर यू कैन नॉट मूव, यू नेवर बी अ लाइक अ ह्यूमन बीइंग। सर आपका कैसे रहा जर्नी? जर्नी या विद द डायरेक्टर वाइल मेकिंग ऑफ द फिल्म? ओ वी वर वेरी वेरी इजी टू कम्युनिकेट एंड ही यूज्ड टू एक्सप्लेन द सीन्स एंड ही न्यू द पल्स ऑफ द फिल्म, सो इट वाज वेरी इजी टू कम्युनिकेट विद दिनेश जी बिकॉज वी वर फ्रेंड्स आल्सो, सो बहुत अच्छा रहा और बहुत कंफर्टेबल रहा। जयप्रदा जी भी ओ आई मीन ऑफ शी इज सो प्रीटी, द मिनट आई शुड सी आई वाज लाइक ऑफ माय गॉड दिस इज ब्यूटी, या बट शी हैपन टू बी माय सिस्टर। सो हाउ इज यू नो एनीथिंग दैट वुड लाइक ओ शी इज सो स्वीट, सो डाउन टू अर्थ, शी इज लाइक वेरी फ्रेंडली, शी मेक्स यू कंफर्टेबल, इवन इफ यू आर बिट नर्वस देन शी विल कंफर्ट यू एंड शी विल बी लाइक कम ऑन लेट्स रिहर्स एंड लेट्स डू द सीन, यू नो शी इज वेरी स्वीट, वेरी हंबल। Messages, yeah. Please shower your love on Bappi Da's film, his music, and the disco king as we all know him as. But हम एक ही चीज़ कहना चाहेंगे इस फिल्म के बारे में to the audience कि ये फिल्म है जो Bappi Da ने बहुत दिल से बनाई है, हम चाहते हैं कि आप थिएटर तक आएँ और इस फिल्म को देखें तो हमें बहुत खुशी होगी, बहुत बहुत शुक्रिया। फिल्म में है 7 songs. From the title to the last card तक का, and you will get a different type of music. Dada is not only the disco king, Dada is a melody king also. See, चुन लिया है लाखों में जिसे आपकी वो सूरत है, दीवाना हूँ मैं तेरा, गुड्डी गुड्डी मेम साहब, मैं कपड़े बदल कर जाऊँ कहाँ। सी लिरिकल इतना अच्छा है मामला और फिल्म स्क्रिप्ट के साथ में मर्ज होती है, और जिसको गाने में भी काफ़ी कुमार शानू साहब, अलका याग्निक, रेमा लहरी, बप्पा लहरी, अरुण बख्शी और उदित नारायण सब लोगों ने गाया है, आपको बहुत अच्छा लगेगा। गाने अलग अलग राइटर ने लिखे। जी हाँ जी हाँ जी हाँ, क्या थैंक यू सो मच गोविंद जी एंड रीमा, मेनी मेनी कांग्रेचुलेशंस, फर्स्टली यू नो ऑल क्यूडोस टू यू फॉर रिलीजिंग Bappi Da's फिल्म जो उनका ड्रीम प्रोजेक्ट था, एज फैमिली आप लोग आगे आए और मेड एफर्ट्स टू रिलीज द फिल्म जो बहुत रेयरली देखा गया है, क्या कहेंगे गोविंद जी आपसे शुरुआत करेंगे? मैं एक दादा का सपना था, किसी कारण से रिलीज नहीं हो पाई थी, कोविड में भी हम लोग पहले इसका प्लान कर रिलीज करते हैं, पर ऐसा हादसा हुआ कि मतलब उसका तो कोई जब वो नहीं है, फिर एक हम लोगों ने सोचा कि कैसे भी इसको रिलीज करना है, फैमिली का एक प्रोजेक्ट था, दादा की बहुत यादें जुड़ी थी इसमें, और मतलब बहुत लोगों की यादें, बहुत लोग साथ में हैं इसमें, तो इसलिए मैंने एक प्लान किया कि कैसे भी SRG फिल्म जो हमने बनाया अभी प्रोडक्शन जो पहला फिल्म हम दादा वाला फिल्म रिलीज करेंगे, तो इसलिए इसको स्टार्ट किया। वेल पहले तो नमस्कार, आज बहुत ही इमोशनल डे भी है और बहुत ही खुशी का दिन भी है कि डैडी का बहुत मेहनत है ये पिक्चर के पीछे, उनका म्यूज़िक बोलो आप, शूटिंग बोलो, और इतने दिन का मेहनत आज हम लोगों को दिखा रहे हैं, एंटरटेनमेंट, ही इज़ अ गॉड ऑफ एंटरटेनमेंट, और बहुत ही मेहनत से उन्होंने ये पिक्चर बनाया था, और फर्स्ट टाइम तो रॉक डांस में Samantha Fox को लाए थे, पर ये पिक्चर इतनी स्पेशल है क्योंकि दो इंटरनेशनल स्टार्स है, Apache Indian एंड Boy George, जो दादा ऑलवेज अहेड ऑफ टाइम थे और वो ऑलवेज कुछ नयापन लाते थे अपने म्यूज़िक में, बोलिए अपने मूवीज़, अपने ट्रेलर्स, अपने म्यूज़िक वीडियोज़, एल्बम्स में, ही वॉज़ अ डिफरेंट लेवल ऑफ
पर्सन एकदम ही, और अपने ये पिक्चर में भी उन्होंने बॉय जॉर्ज और अपाची इंडियन को लाया फॉर अ डिफरेंट एक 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 अलग नयापन लाया ये पिक्चर में. और ओ चाची जो अपाची इंडियन ने गाया है गेस्ट अपीयरेंस एंड बॉय जॉर्ज. और ये पिक्चर खाली सिक्किम और गैंगटॉक और इंडिया में नहीं पिक्चराइज हुआ है, ये लंदन में भी हुआ है. तो बहुत जगह में ये शूट हुई है, हाँ शूट किए हैं. और बेसिकली रोमांटिक, सिंपल रोमांटिक म्यूजिकल है, म्यूजिक बहुत स्ट्रॉन्ग है इस पिक्चर का. और दादा ने खुद गाया है, अलका दीदी ने गाया है, और अलका दीदी, दादा और सुनीति एंड बॉय जॉर्ज ऑफकोर्स अपाची इंडियन, तो शानू कुमार शानू जी. तो बहुत ही अच्छा मूवी है, सिंपल मूवी है, पर कुछ सर्कमस्टेंसेस के लिए हम लोग रिलीज़ नहीं कर पाए तभी, क्योंकि बहुत कुछ आया गया एंड चेंजेस, लाइफ इज़ फुल ऑफ चेंजेस, रोलर कोस्टर है. और समय आता है जब वही वही, और कोविड के टाइम में भी, जब लॉकडाउन के टाइम में भी दादा ने डिस्कस करते थे कि गोविंद ये पिक्चर चलो हम लोग रिलीज़ करते, कैसे भी करके मेरे को रिलीज़ करना है, मेरे इतने अच्छे म्यूज़िक, लोग देखे उसको, अच्छा एंटरटेन करे लोगों को. तो उसके बाद तो ऐसा बड़ा मिसअप हो गया कि हमने कभी सोचा ही नहीं कि ये दिन इतना जल्दी आ जाएगा. तो अभी भगवान की मर्जी है एनीवे. तो हमने सोचा कि अभी जब थोड़ा बहुत सब कुछ ठीक ठाक है तो वाई नॉट हम रिलीज़ करें, और दादा के ड्रीम्स को, दादा के अधूरे सपने को हम पूरा करें. कोई ऐसा वाक्य है दादा का शेयर करना चाहेंगे इस फिल्म को लेकर जो? हाँ वाक्य बहुत है, बहुत सारे वाक्य हैं. दादा इस फिल्म को लेकर क्या? मैं तो पूरे शूटिंग में ही थी क्योंकि मैं बहुत यंग थी तभी, तो आई वॉज इन टू द प्रोडक्शन और दादा के साथ ही थी. हर एक सीन में मैं काम कर रही थी. आई वॉज सींग द प्रोडक्शन, आई वॉज रनिंग अराउंड, यू नो हाउ इट इज़, इट्स अ हार्ड वर्क टू मेक अ मूवी. तो इसमें उनका बेसिकली ये था कि उनका म्यूज़िक जो उनका मेन पावर है ये पिक्चर का, और ऑफकोर्स द स्टोरी, स्टोरी में भी उनका बहुत बड़ा हाथ है. उन्होंने स्टोरी भी बहुत ही इमोशन, आप जब मूवी देखोगे तो आपको लगेगा कि कहीं ना कहीं इमोशंस आर वेरी स्ट्रॉन्ग इन दिस मूवी. और म्यूज़िक बहुत स्ट्रॉन्ग है एंड आइटम सॉन्ग्स है दो, और एक अपाची और बॉय जॉर्ज का. दादा ने खुद भी एक प्रमोशनल वीडियो किया था, गाएंगे वो, गा रहे हैं, आप देखोगे वो मूवी में, रोलिंग टाइटल में है. दादा का जो दिल है डिस्को वाला का, इसमें है? हाँ है ना, क्यों नहीं. अरे भाई वो तो है ही, पहचान है, ऑफकोर्स ऑफकोर्स ऑफकोर्स. जैसे वो बॉय जॉर्ज का गाना है, रात रात भर नींद नाए महबूबा की याद सताए, सो ही स्टार्ट्स विद अ दोहा विद अ रोमांटिक एंड व्हेन विल यू लर्न फ्रॉम योर टीयर्स एंड योर सफरिंग्स, बॉय जॉर्ज का गाना. तो ही बॉट द दोहा फोक, द मेलो, द इंडियन फोक जिसको हम बोल सूफियाना, विद बॉय जॉर्ज को लाए. तो आप जब सुनोगे गाना आपको लगेगा कि क्या दादा का क्रिएशन, और कैसे वो लाए इतने सुंदर तरीके से एकदम. मेरे साथ दादा का मेमोरी हमेशा ही, जब भी बैठते थे मैं, दादा तो कुछ ना कुछ नए प्लान करते थे ऐसा भी, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं. अभी मैं जैसे ये फिल्म से रिलेटेड दादा बोलते हैं, गोविंद जी बहुत पहले उन्होंने एक फिल्म बनाया है, एसवी फिल्म में उन्होंने उसमें ऐसी फिल्म, मतलब एस मुखर्जी साहब की वाइफ, मतलब और दादा की मदर, तो दोनों के नाम से एसवी मुखर्जी एसवी फिल्म बनाया. तो उनकी बहुत इच्छा रहती थी, दादा इतने बिजी रहते थे कि फिल्म बनाने में टाइम नहीं दे पाते थे. ये पहला फिल्म हिट हुआ, अच्छा हुआ, पर उन्होंने प्लान किया दूसरा फिल्म, पर किसी कारण से कहीं ना कहीं तो बोला गोविंद मेरी इच्छा है पर मैं इसको कंप्लीट नहीं हो पाते कोई भी. तो बोला अभी गोविंद तुम आ गए तो अपन अब सब कंप्लीट करते हैं. तो फिर भी किसी कारण से होता है ना, डिले इले, फिर भी बहुत सारे प्रोजेक्ट किए दादा ने हम साथ में, जैसे स्लेम स्टार किए, बहुत लोगों के लिए, गरीब लोगों के लिए बहुत सारी याद है. जैसे दिन निकलते गए, देन एक के बाद देखे सिंगिंग एंड शोज एंड ऑल, तो इतना, देन कोविड आ गया तो वो एक है, देन उनका तबीयत थोड़ा हेल्थ डिटोरेट हो गया. तो हाँ जी, यस यस सिंगर्स आर ऑल यू नो अलका जी इज देयर, यस कुमार शानू, यस. सो यू नो इट फॉर इट्स टाइम देन यू नो द बिगेस्ट प्रोजेक्ट, सो व्हाट आर योर इमोशंस टुडे, यू नो एज़ आई स्टार्टेड बोथ ऑफ यू टुगेदर.
वेल फर्स्ट इमोशन तो ये था कि ये पिक्चर तो ज़रूर हम रिलीज़ करते आज नहीं तो कल, पर दादा नहीं रहेंगे साथ ये कभी नहीं हम लोगों ने सोचा भी नहीं, इतनी जल्द ये दिन हम लोग को देखना पड़ेगा एंड ही विल लीव अस एंड गो सो सून, ये तो हमने कभी सोचा ही नहीं कि हम रिलीज़ करेंगे, पर जिनका सब कुछ है एक एक चीज़ उनका है वो ही नहीं रहेंगे. सो दिस इज़ वॉट लाइफ इज़ ऑल अबाउट एंड यू नो वी शुड लर्न फ्रॉम सच थिंग्स दैट यू नो दिस इज़ वॉट इट इज़. मतलब ये फर्स्ट इमोशन है कि वी रिग्रेट वी ही इज़ देयर, हमारे साथी हैं, हम उनका आशीर्वाद है साथ में हमारे साथी हैं, पर एक होता है ना एक उनका प्रेजेंस इज इक्वल टू क्रोज ऑफ पीपल, ही इज़ ही हिज प्रेजेंस नोबडी कैन टेक, कोई ले नहीं सकता उनका जगह. एंड सेकेंड है कि दैट उन्होंने बहुत मेहनत किया है ये पिक्चर में और मतलब ही इज़ अ किंग, वो राजा जैसी रॉयल लाइफ लीड किए हैं, पर एज अ प्रोड्यूसर शूटिंग में जाना, शूटिंग के ताम झाम झेलना, देन सेट देखना, देन कोई कुछ बोलता, ही इज़ नॉट यूज टू डैट ना, ज़्यादा कभी तो यूज टू नहीं थे, तो ऑफकोर्स वो सब बहुत मेहनत टेंशन बहुत लिया है, बट ही वॉज वेरी काम, ही नेवर शोड कोई, ही वॉज अ वेरी काम पर्सन और सब कुछ अच्छे से संभाल लेते थे. इसमें जय प्रदा जी है एंड सिद्धार्थ धवन एंड बॉय जॉर्ज अपैची इंडियन, शताब्दी रॉय, राजेश जौहरी, पूनम झावर और ये सब भाई बहन. इमोशनल स्टोरी है, बहुत ही इमोशनल एंड वेरी गुड म्यूजिक एंड वेरी गुड लोकेशन. आप हम लोगों ने शूटिंग किया है गैंगटॉक छांगू लेक में, जहाँ वो मैं तो थी डैडी के साथ, हम लोग एक बार फंस भी गए लैंडस्लाइड में, बहुत कुछ हंगामा हो गया था और आर्मी लोगों ने हम लोग को बहुत हेल्प किया था शूटिंग के दौरान एंड आई रियली सल्यूट एंड थैंक अ बिग थैंक यू टू द फौजी पीपल एंड द आर्मी पीपल देयर इन गैंगटॉक एंड सिक्किम छांगू चाइना बॉर्डर में हम शूटिंग कर रहे थे. तो ये गाना जो है दीवाना हूँ मैं तेरा, आप देखोगे ऐसा लगेगा आप स्विट्जरलैंड में हो, पर इट इज़ इंडिया, इट इज़ आवर इंडिया एंड वी आर सो प्राउड ऑफ इट. एकदम वाइट इसमें जहाँ वो रोमांटिक गाना है, ब्यूटिफुल लोकेशन है एंड शिलीगुड़ी जलपाईगुड़ी, दादा का गाँव ही है वो, ही इज़ फ्रॉम शिलीगुड़ी जलपाईगुड़ी. तो हम लोगों ने पूरा वो टी बगान और जो चाय पत्ती का जो खेत है उसमें हम लोगों ने शूटिंग किया था. सो बहुत मेमोरीज है. यस थैंक यू. दीवाना हूँ मैं तेरा, मेरी धड़कन पे पहरा तेरा, हो दीवाना हूँ मैं तेरा, मेरी धड़कन पे पहरा तेरा, चुन लिया है लाखों में जिसे, आपकी वो सूरत है, मेरी धड़कनों की सनम तू पहली जरूरत है. With Apache and thank you so much. With Apache and international masala, जो दादा was always, he is an international world famous man, so he always had that touch कि मेरे पिक्चरों में कुछ एक अलग सा एक हट के होना चाहिए for the Indian public and he did it always. अभी SRG में एक नया फिल्म रेडी है, वो अभी सितंबर एंड में हम लोग रिलीज़ करने का प्लान कर रहे हैं, उसका नाम है हम तुम्हें चाहते हैं. उसके बाद एक अक्टूबर या नवंबर में फिर एक दूसरा फिल्म भी रेडी है, वो मराठी फिल्म है. हाँ. उसका टाइटल है सुदागर 07, वो एकदम एक्चुअल नेचुरल आर्टिस्ट के ऊपर डिपेंड है. दोनों ही अच्छी, वेरी इंटेलेक्चुअल मूवी, दैट इज आर्ट मूवी इसे बोलते हैं, फॉर फेस्टिवल्स और वो. That's so different. They were doing extremely well in music career. Thank you. Thank you very much. What would you like to say for his music career? Well, Rego is only 13 year old, 13 saal ka hai, and uska first album Bachcha Party, as you know, he's a Saregama artist, and he got auditioned by the Saregama and chose with an album, and 5-6 million uska first album mein hua hai, and he had a very good, people liked his singing, his swag and the way he sings, and of course the looks of his dada also, he has of his dadu, so he's doing well, he's still learning. Abhi bahut
लर्न कर रहा है और करता रहता है मेहनत. एंड अभी ये हम तुम्हें चाहते हैं मैं ही इज़ डन डेब्यू एज अ प्लेबैक सिंगर. आप देखोगे तो बहुत मज़ा आएगा. गाना एकदम एंटरटेनिंग है. द सॉन्ग इज़ ऑलमोस्ट लाइक बम्बई से है मेरा दोस्त एंड इट इज़ शॉट वेरी वेल. और ये एक इतिहास में है. मैं बोलना चाहती हूँ पूरे प्रेस को कि मीडिया को कि ये फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि दादा के म्यूज़िक में रेगो ने गाया है. मतलब ग्रैंड फादर के ट्यून में ग्रैंड सन ने गाया है. सो दैट आई थिंक इन द हिस्ट्री होगा फिल्म इंडस्ट्री में कि ग्रैंड सन इज सैंग एंड सो यंग 13 ईयर ओल्ड ही सैंग राजपाल यादव जी के ऊपर. इस कॉमेडी पूरा मसाला वाला गाना है. एंटरटेनमेंट गाना है. जनता गाना है. एकदम मस्त गाना है. बहुत ही उमदा गाना है. उसने गाया भी बहुत अच्छा है. तो बस मैं चाहती हूँ कि आप लोग आशीर्वाद दें रेगो को और हम एसआरजी फिल्म्स के सपोर्ट करें. एंड वी आर लुकिंग फॉरवर्ड फॉर एंटरटेनिंग पीपल और दादा का लेगेसी आगे लेके जाएं और रेगो को आशीर्वाद दीजिए. अभी बहुत सीखना बाकी है. बहुत आगे जाना बाकी है. कर रहा है वो. वेल उम्मीद तो बहुत ही पॉजिटिव है क्योंकि मुझे अभी ऑलरेडी इतने फ़ोन कॉल्स आए दादा के फैंस ऑल ओवर द वर्ल्ड न्यूयॉर्क से भी कि वी आर मोस्ट अवेटेड फिल्म यू वांट टू सी लव स्टोरी दीवानों की. क्योंकि फैंस वैंस तो सब जानते हैं ना कि ये पिक्चर रिलीज नहीं हुआ है ऐसा हुआ है वैसा. दे नो एवरीथिंग अबाउट हिम. तो आई एम श्योर दैट पिक्चर अच्छा ही होगा एंड अच्छा चलेगा. एंड दादा के म्यूज़िक फैंस लोग जो है जो उनको रिस्पेक्ट करते प्यार करते दिल से तो उनको उनके लिए है एक गिफ्ट है. जाते जाते भी एक गिफ्ट देके गए हैं. और दिस इज जस्ट अ प्यार एंड रिस्पेक्ट फॉर आवर फादर. देर इज नथिंग फॉर एनी बिजनेस और एनी थिंग यू नो वी डोंट नीड दैट. गॉड इज़ बीन वेरी काइंड टू हैव अ फादर. डैडी जैसे डैडी मिला है. भगवान है हमारे. खाली मंदिर छोड़ के चले गए हैं. पर द थिंग इज हम उम्मीद करते हैं कि सबको अच्छा लगेगा. उनकी आवाज़ उनकी एक एक मेमोरी अगेन बैक टू दैट थिंग यू नो व्हाट आई मीन. बहुत अच्छा म्यूजिकल बहुत अच्छा है. वेरी गुड. फिल्म को किस तरह से रिलीज कर रहे हैं? कितने सिनेमा घर में कहाँ कहाँ? अभी 150 सिनेमा में 150 वर्ल्ड वाइड. उसके बाद ओटीटी वगैरह का उसके बाद ओटीटी उसका अभी ऐसा कोई खास प्लान नहीं है. अभी 150 सिनेमा में अपन हिंदुस्तान में. ओवरसीज अभी प्लान चालू है. अभी किसी से कनेक्शन नहीं हुआ है. अभी वर्ल्ड वाइड रिलीजिंग का है पर इंडिया में 150 थिएटर में अपन रिलीज कर रहे हैं अभी उसको. उसके बाद ओटीटी प्लेटफॉर्म जो भी जैसे बात होगा रिलीजिंग के बाद. आपको नहीं लगता कि ये फिल्म थोड़ा बहुत ज़्यादा डिले हो गई है? तो आज की जो ऑडियंस है इसको पूरी तरह से एक्सेप्ट कर पाएगी क्योंकि पूरा ज़माना चेंज हो गया है कोविड के बाद से. तो इस पर आपको कोई डर नहीं है भाई. दादा का गाना कभी पुराना नहीं होता है. सही बात है. वो आप सुनेंगे आपको बहुत मज़ा आएगा. और फाइनेंशियल कोई लेना देना नहीं है फिल्म से. हमारा एक ही मकसद है कि इस फिल्म को रिलीज करना है और लोगों तक पहुंचाना है क्योंकि दादा ने बहुत अच्छा काम किया है इसमें. एक ही मकसद है इसमें. थैंक यू. इधर सो दिस ये मूवी जो था ये दादू का मोस्ट अवेटेड फिल्म था. दादू हर समय कोविड का टाइम बोलते थे इधर ये रिलीज़ करो. दादू ये सेम दीवाना हूँ मैं तेरा और अपाची ने जी के गाने सब सुनाते थे हम लोग को और हम लोग को बहुत पसंद आया. तो हम लोग पूछे दादू कभी रिलीज़ कर जल्दी रिलीज़ करो. एंड तो अभी फाइनल रिलीज हो रहा है एंड द फाइनल द वेट इज ओवर एंड लेट्स होप दिस म्यूजिक रॉक्स द फिल्म रॉक्स. आप उनकी मेमोरी में कौन सा गाना चाहेंगे व्हिच हैज बीन हिज फेवरेट मेबी फ्रॉम दिस फिल्म? फ्रॉम दिस फिल्म आई थिंक दीवाना में तेरा इज द टाइटल सॉन्ग. द टाइटल सॉन्ग इज द फेवरेट. बट टुडे व्हाट आई वांट टू सिंग इज दादूज मोस्ट अवेटेड सॉन्ग चलते चलते. अरे बीच रहा मैं दिल भर बिछड़ जाए कई हम अगर और सुनी सी लगे तुम्हें जीवन की ये डगर हम लौट आएंगे तुम बुलाते रहना कभी अलविदा ना कहना.
भी अलविदा ना कहना, चलते चलते मेरे एक ही याद रखना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना, रोते हंसते बस यूं ही तुम गुनगुनाते रहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। थैंक यू।